जहरीली कफ सिरप के मामले में अब जांच और तेज हो चुकी है। जांच के लिए एसआईटी टीम का गठन किया गया है। पुलिस अधिकारियों की एसआईटी गठित की गई है। 12 सदस्यीय टीम तमिलनाडु पहुंच रही है जांच के लिए। कफ सिरप मामले की हर एंगल से जांच की जाएगी। जहरीले कफ सिरप के मामले में जांच और तेज हो चुकी है, क्योंकि जो बच्चों की मौत का आंकड़ा है वो अब डरा रहा है और ये आंकड़ा बढ़ने लगा है। इसीलिए अब एसआईटी की टीम का गठन किया गया है, जो कि हर एंगल से इस मामले में जांच पड़ताल करेगी। पुलिस अधिकारियों की एसआईटी गठित कर दी गई है, जिसमें 12 सदस्य शामिल हैं। ये टीम तमिलनाडु जांच के लिए पहुंच चुकी है और अब इसके बाद जांच में क्या बड़े खुलासे होते हैं, ये आगे देखने वाली बात होगी। तो वहीं देखिए, जहरीले कफ सिरप के मामले में एक और बड़ा खुलासा हुआ है। तमिलनाडु की कंपनी को लेकर के ये एक बड़ा खुलासा हुआ। कंपनी ने खरीदा था 100 किलो जहरीला केमिकल। कंपनी ने दस्तावेज छुपाने का भी प्रयास किया और बिना टेस्ट किए बना रहे थे कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप। जहरीला सिरप पीने से मध्य प्रदेश में 21 बच्चों की जान जा चुकी है। एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है जहरीले कफ सिरप के मामले में। यहां तमिलनाडु में जो कंपनी कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बना रही थी, उस कंपनी ने 100 किलो जहरीला केमिकल खरीदा था, जिसको मिलाया गया है और जिसका नतीजा देखने को मिल रहा है कि 21 बच्चे अपनी जान मध्य प्रदेश में गंवा चुके हैं। कंपनी ने इसके साथ ही दस्तावेज छिपाने की भी कोशिश की। हालांकि अभी एक बड़ा खुलासा हुआ है। आगे कार्रवाई किस तरह से होगी, ये देखेंगे।